यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे सब लोग। वेलकम बैक टू अनदर अनबॉक्सिंग वीडियो। तो गाइस, मैं नया फ़ोन लाया हूँ अपने लिए, Realme 8 5G। ये हमारा मतलब पहला फ़ोन है जो कि मैं अपने लिए लाया हूँ। मेरे पापा ने दिलाया मेरे को। चलिए अभी आपको अनबॉक्स करके दिखाते हैं। मेरे को डर लग रहा है यार। एक बार तो मैंने अनबॉक्स कर लिया है, पर फिर भी कर लेते हैं, आपके लिए हम सब करते हैं। तो आप भी हमका वीडियो लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो चलिए, ये बॉक्स, ये हो गया अपना डब्बा ओपन। हाँ। ये कुछ वो आता है अंदर, ये देखो, ये अपना एक कवर आता है जो कि पूरा वो रबर टाइप जैसा होता है। तो ये बढ़िया मतलब है अपना कवर, ऐसे ही चलता है फिर, और क्या। और इसमें है सब नोट्स जो कि हम कोई पढ़ते ही नहीं है। और इसमें आता है वो अपना ये जो जिससे सिम कार्ड निकालते हैं, सिम कार्ड ट्रे निकालते हैं, वो पिन आती है। साइड में रखते हैं अब हमारा मोबाइल, और ये उसके ऊपर का कवर। और ये हमारा है मोबाइल। भाई साहब, बहुत तगड़ा मोबाइल है। चलो मोबाइल को एक सेकंड साइड में रखते हैं और आगे देखते हैं इसके अंदर। और इसके अंदर आता है एक चार्जर जो कि है 33 वॉट का चार्जिंग है, फास्ट चार्जिंग। फास्ट नहीं बोल सकते, नॉर्मल बोल सकते हैं। और ये उसका USB टू USB-C टाइप केबल। और इसको साइड में रखते हैं। अब ये सब बॉक्स वॉक्स हटाते हैं। अब हमारा मोबाइल हम अनबॉक्स कर लेते हैं। तो गाइस, ये देखो, अनबॉक्स कर लिया है हमने अपना मोबाइल। और भाई क्या ओशन ब्लू हमको कलर मतलब पसंद आया, तो हमने ओशन ब्लू ले लिया। और इधर को 4 टाइप के कैमरे, एक 64 मेगापिक्सल का है, और 8 मेगापिक्सल के एक कैमरा है, और एक 4 मेगापिक्सल का कैमरा है। और यहाँ पे फिंगरप्रिंट होती है अपनी, मतलब मैग्नेट है ये इसके पीछे, वही फिंगरप्रिंट होती है। और यहाँ पे रियलमी का लोगो है, नाम है, मतलब ऐसे लोगो नहीं बोल सकते। और अभी हम फ़ोन को अनलॉक किए, फ़ोन तो अनलॉक किया है, सिम भी है इसमें, हमने सब चेक कर लिया है अपना। ये देखो, हमारा फ़ोन हो गया है ओपन। और पहले तो ये स्टिकर को हटा दे है। हाँ भाई, स्टिकर को पहले हटा देंगे। कितनी मस्त फ़ोन है यार। तो स्टिकर को हम चिपका देते हैं उसके ऊपर। ठीक है, अभी ये देखो, आप कलर देखो यार, तो अपना मोबाइल भी दिख रहा होगा कि मैंने वीडियो लगाया हुआ है। ये देख लो, कितना तगड़ा है ना फ़ोन अपना, पहला मेरा फ़ोन। पहले मैं अपने मम्मी के, जो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, वो अपनी मम्मी के फ़ोन में मेरे को खांसी हो गई है। तो पहले जो मैं गेम और वो सब वीडियो सब बनाता था, ये फ़ोन में बनाता था, क्योंकि ये मेरा मम्मी का फ़ोन है और ये मेरा अपना फ़ोन है जो मैंने पहली बार लिया है। बहुत बढ़िया फ़ोन है यार, मतलब इसको सब यूज़ करेंगे ऐसे नॉर्मल, पर मेरे लिए ये तो बढ़िया फ़ोन है। और हाँ, इसके साथ एक गिफ्ट भी आया, अभी आपको दिखाता हूँ, रुको, मैं आया 2 मिनट गिफ्ट लेके। तो गाइस, गिफ्ट लेके आ चुका हूँ मैं। तो ये हमको दिया गया है ब्लूटूथ वायरलेस ईयरफोन, क्योंकि पता नहीं किस कंपनी के है, टेस्को कंपनी के, पता नहीं कैसे रहेंगे। यूज़ कर लिए मैंने, एक बार सुन लिया है चेक करने के लिए, क्योंकि बिगड़ा हुआ तो ये तो कौन लेगा। और ये एक सैमसंग की ईयरफोन आया जो कि यूज़ भी हो चुके हैं। यहाँ पे आपको सैमसंग की ब्रांडिंग दिखा देता हूँ। भाई हो जा यार, यहाँ पे सैमसंग लिखा हुआ है यार, मेरा काम ख़राब कर रहा है यार ये फोकस। तो रुको, अभी हम इसका भी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। अनबॉक्स तो हो चुका है, मैंने ट्राई भी कर लिया, बहुत तगड़ा ईयरफोन है। ये तो नहीं होता ठीक है। इसके साथ एक चार्जिंग केबल भी आया जो कि USB टाइप बी या बी है। हाँ, ये USB है चार्जिंग करने के लिए। और ये है अपने ईयरफोन्स जो कि हमको गिफ्ट में मिले हैं उधर से। इधर को मैग्नेट भी है, ये देखो पीछे मैग्नेट भी है, चिपक गए, ये देखो, ठीक है।
इसकी आवाज़ आपको सुनाने का ट्राई करता हूँ, क्योंकि नए फ़ोन में तो शायद से सॉन्ग तो हो ही नहीं, पता नहीं सॉन्ग नेट है ना, इसमें नेट है ना, मैंने सिम कार्ड डाला हुआ है पहले से ही, क्योंकि फिर आपको सुनाने में फिर तकलीफ नहीं होनी चाहिए। तो रुको मैं ये सब कनेक्ट करता हूँ फिर आपको मिलता हूँ। देखो गाइस, मैंने ईयरफोन पहने भी नहीं है, ये देखो ईयरफोन मैंने पहने भी नहीं है, पर आपको साउंड भी आ रहा होगा, पता नहीं, ये देखो पता नहीं साउंड आ रहा होगा कि नहीं, पर अभी मैं पहन के देखता हूँ। खुला है, बहुत बहुत गाइस, बहुत आवाज़ है यार, कान फट गए पूरे। तो चलो बाद में ये सब देखते हैं। और अभी हम फ़ोन के हाँ भाई डिस्कनेक्ट हो गया। अभी हम फ़ोन के स्पेसिफिकेशंस भी देख लेंगे। तो इसको पहले बंद कर देते हैं, ये बंद हो गया। अभी हम फ़ोन के स्पेसिफिकेशन देख लेंगे। ये है 8/128 वाला फ़ोन है, मतलब 8 GB रैम और 128 ये है। और इसमें डायमंड डायमंड सिटी 700 का ये होगा, ये ऐसा कुछ बोल रहे थे, मेरे को कुछ समझ में नहीं आया। डायमंड सिटी 100 का ये फ़ोन है, प्रोसेसर का फ़ोन है। और इसमें FHD 90 हर्ट्स FHD प्लस स्क्रीन है, 6.7 इंच का ये स्क्रीन है। और कैमरा आगे का जो होता है रियर कैमरा, वो है शायद से, हाँ 16 मेगापिक्सल का ये रियर कैमरा है। और बैक साइड में अपने कैमरे जो एक में एक 64 मेगापिक्सल का, एक 8 मेगापिक्सल का और एक 4 मेगापिक्सल का। और जूम मतलब जूम होगा, बस इतना स्पेसिफिकेशन इतना ही था। और क्या बोलूँ मैं। हाँ इसमें आना पे स्पीकर है, चार्जिंग C टाइप है, ये माइक है, यहाँ पे ईयरफोन डाले का वो है जो उसको बोलते हैं। फिर यहाँ पे है सिम कार्ड ट्रे, जो कि 2 सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड के लिए होती है। तो बस इतना ही था। और आज का वीडियो पहले देख लेते हैं हम ये कवर लगा के कैसा लगता है फ़ोन। तो ये कवर है, वैसे ये कवर बहुत हो गया कवर। ये देखो कवर लगा दिया है अपना, और कोई स्टिकर हम हटा देते हैं। स्टिकर देख सकते हैं। और तो कुछ बताने के लिए है नहीं। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। आई होप कि आप सबको ये अनबॉक्सिंग का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर से करना, शेयर भी करना, कमेंट भी करना। कमेंट तो वैसे होता नहीं है, और सब्सक्राइब तो आपको करना ही है। जल्दी से जाके पहले सब्सक्राइब करो, बाद में ये वीडियो देखना। तो चलो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।